नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब। तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं 10 अमेजिंग जीके के प्रश्नों के बारे में। अगर आपको इन प्रश्नों के उत्तर आते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आपका पहला क्वेश्चन है, 1 महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? ए 18 दिनों तक, बी 19 दिनों तक, सी 20 दिनों तक, डी 21 दिनों तक। और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 18 दिनों तक। दोस्तों, आपका दूसरा क्वेश्चन है, 2 भारतीय झंडे का डिजाइन किसने तैयार किया था? ए राजाराम रॉय ने, बी महात्मा गांधी ने, सी पिंगली वेंकैया ने, डी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पिंगली वेंकैया ने। आपका तीसरा क्वेश्चन है, 3 कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? ए इनपुट डिवाइस, बी मशीन, सी सीपीयू, डी संगणक। और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी संगणक। दोस्तों, आपका चौथा क्वेश्चन है, 4 भारत का सबसे अमीर भिखारी कौन है? ए राजू रॉय, बी भरत जैन, सी भीम जैन, डी गौतम जैन। और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भरत जैन। आपका पांचवा क्वेश्चन है, 5 भारत का राष्ट्रीय कलर कौन सा है? ए केसरिया सैफरन, बी काला, सी लाल, डी हरा। और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए केसरिया सैफरन। आपका 6वां क्वेश्चन है, 6 किस देश में अंतिम संस्कार में लोग डांस करते हैं? ए बांग्लादेश में, बी माना देश में, सी घना देश में, डी ऑस्ट्रेलिया में। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी घना देश में। दोस्तों, आपका 7वां क्वेश्चन है, 7 किस पेड़ को काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है? ए आम पेड़ को, बी पीपल पेड़ को, सी केला का पेड़, डी मैट्रिक पेड़ को। और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मैट्रिक पेड़ को। आपका 8वां क्वेश्चन है, 8 भारत के किस राज्य में गधों की पूजा की जाती है? ए बिहार में पूर्णिमा के दिन, बी उत्तराखंड में शुक्ल एकादशी के दिन, सी राजस्थान में शीतला अष्टमी के दिन, डी केरल में साल के स्टार्टिंग में। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान में शीतला अष्टमी के दिन। दोस्तों, आपका 9वां क्वेश्चन है, 9 ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपना रंग बदल सकता है? ए कोयल, बी कोमालिया पक्षी, सी बुलबुल, डी पहाड़ी तोता। और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कोमालिया पक्षी। दोस्तों, आज का आखिरी और अंतिम क्वेश्चन है, 10 साल का सबसे छोटा दिन किस तारीख को होता है? ए 19 दिसंबर को, बी 20 दिसंबर को, सी 21 दिसंबर को, डी 22 दिसंबर को। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 21 दिसंबर को। दम है तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करो। विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? ए 595 फीट, बी 596 फीट, सी 597 फीट, डी 598 फीट।